ये उकाब सिर्फ परिंदा नहीं, ये कायनात की सबसे बड़ी दुआ है, परवाज की दुआ। इसकी आंखों में जुर्रत की बिजलियां हैं और उसके प्रों में तकदीर के तूफान। ये हमें याद दिलाता है कि रिस्क जमीन पर हो या आसमान पर देने वाला एक ही है, अल्लाह। जब ये बुलंदी को चीरता है तो आसमान भी छोटा पड़ जाता है और इंसान सोचता है, क्या मैं भी अलिफा सकता हूं? उकाब का जवाब है हाँ, मगर पर सिर्फ जिस्म के नहीं, यकीन के भी होने चाहिए। ये परिंदा बताता है कि असल ताकत जमीन पर रहकर भी आसमान को छू लेने में है। ये सदा देता है,